टॉप 5 बेस्ट गेमिंग कीबोर्ड्स 2026। 5. Corsair K70 RGB Pro Cherry MX मैकेनिकल स्विचेस, एयरक्राफ्ट ग्रेड एल्यूमिनियम फ्रेम और शानदार RGB लाइटिंग के साथ ये कीबोर्ड गेमिंग और प्रोडक्टिविटी दोनों के लिए बेहतरीन है। 4. Razer Huntsman V3 Pro एनालॉग ऑप्टिकल स्विचेस, एडजस्टेबल एक्चुएशन और क्रोमा RGB के साथ ये FPS गेमर्स की पहली पसंद है। 3. Logitech G Pro X TKL रैपिड लाइट स्पीड, वायरलेस TKL डिजाइन और प्रो लेवल परफॉर्मेंस इसे ई-स्पोर्ट्स प्लेयर्स के लिए परफेक्ट बनाते हैं। 2. स्टील सीरीज अपेक्स प्रो जेन 3 ओमनी पॉइंट एडजस्टेबल स्विचेस, OLED स्मार्ट डिस्प्ले और अल्ट्रा फास्ट रिस्पॉन्स इसे दुनिया के सबसे एडवांस्ड गेमिंग कीबोर्ड्स में शामिल करते हैं। 1. कीक्रोन के 2HE हॉल इफेक्ट मैग्नेटिक स्विचेस, वायरलेस कनेक्टिविटी और प्रीमियम बिल्ड के साथ ये गेमिंग और टाइपिंग दोनों के लिए बेस्ट ओवरऑल कीबोर्ड है। अगर आपको इनमें से कौन सा कीबोर्ड सबसे ज्यादा पसंद आया, कमेंट में जरूर बताइए। और ऐसे ही लेटेस्ट गैजेट वीडियोस के लिए गैजेट फैक्टर को